दोस्तों आज हम आपको 5 ऐसे फैक्ट के बारे में बताएंगे जिन्हें जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 1, आपको जानकर हैरानी होगी कि अफ्रीका में जहरीली तितली की प्रजाति पाई जाती है जिसके शरीर में पर्याप्त जहर 6 बिल्लियों को मार सकता है। नंबर 2, दोस्तों आपको जानकर आश्चर्य होगा कि धरती पे जितना भार चींटियों का है उतना ही मनुष्य का। नंबर 3, घोड़े आपस में बात करने के लिए चेहरे के हाव भाव का उपयोग करते हैं। नंबर 4, टैरंटुला नामक मकड़ी भोजन के बिना 2 साल से अधिक समय तक जीवित रह सकती है। नंबर 5, घोंगा बिना कुछ खाए 3 साल तक सो सकता है। तो दोस्तों इन सभी फैक्ट में से कौन से फैक्ट के बारे में आप पहले से जानते थे हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसे ही मजेदार वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।